Hello friends, welcome to our channel that is Click Math. Today we will discuss different types of shapes. और आज हम इन shapes को daily life के साथ relate करेंगे ताकि हम shapes को understand करने के साथ साथ उनको daily life के साथ correlation भी समझ सके. First is a circle. Circle is a set of all the points. In the circle there are infinite number of the points you can see. And circle is the set of all these points. There is another point in the middle of the circle, this, and this point is called the center. The distance between the center and any point of a circle is called the radius. जो distance है point का circle के साथ, उसको radius कहते हैं. और ये distance आप किसी भी point के साथ लोगे, तो वो equal होगा. आप इस point के साथ लीजिए, इस point के साथ लीजिए. वो इक्वल होगा. सपोज कीजिए ये आपका ओ है, ये आपका ए है, ये आपका बी है. तो जो डिस्टेंस है आपका वो ओ ए और ओ बी का इक्वल होगा. नाउ रिलेट दिस सर्कल विद आवर डेली लाइफ एग्जांपल. दिस इज अ डोनट, दिस इज अ सर्कल. इफ यू सी आउटसाइड द सर्कल, आउटसाइड दिस डोनट, देन इट इज ऑल्सो अ सर्कल. सन इज ऑल्सो अ सर्कल. Cooking is also a circle. In this shape, there are many circles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and one big circle also. This is a button in the shape of circle. 1 circle, 2, 3, and 4. This is also a circle. Second is triangle. Triangle is a closed figure made up of three line segment, one line segment, two line segment, and three line segment, and there are three angles, one angle, two angle, and three angle. Second thing is triangle, the space occupied by a triangle is called area. The space occupied kiya hai triangle ne wo aapka area hai, and if we add all the sides of a triangle is called the parameter. और ये सिर्फ triangle के shape, triangle के लिए के case में नहीं है. वो हर किसी, जो भी आपकी polygon है, जो line segment से बनी है कोई figure, तो उसके अगर आप सभी sides को add कर देते हो, that is called the parameter. And space occupied by a figure is called the area. लेकिन in the case of circle, जो आपका parameter है, वो circumference हो जाता है, because total length of the circle, total length of the circle is called the circumference, not the parameter. This is a key point. Now you can see this is a hanger, and this, the shape of this hanger is also triangle. Second, this is also a triangle. You can see this ice cream is also in the shape of triangle. If you see this. Third one is rectangle. Rectangle is a closed figure with four line segments, 1, 2, 3, and 4, and it has four angles, 1, 2, 3, and 4. Opposite sides of rectangle are equal. This side is equal to this side, and this side is equal to this side. Now relate this. You can see this. This is also a rectangle. अगर आप इसके सिर्फ आउटर पार्ट की बात करते हैं, सिर्फ फेस की बात करते हैं, तो ये आपका ट्रायंगल शेप में है. फोर लाइन सेगमेंट है, अपोजिट साइड सेम है, दैट मींस ये ट्रायंगल. यू कैन से दिस इज अ डॉग. अगर सिर्फ आप इसके फेस की बात करते हैं, आउटर पार्ट की बात करते हैं, तो दिस इज ए रेक्टेंगल. नेक्स्ट वन इज स्क्वायर. स्क्वायर हैज फोर साइड, बट ऑल द साइड ऑफ ए स्क्वायर आर इक्वल. इन द सेम वे जैसे रेक्टेंगल में आपके फोर एंगल्स हैं, ऐसे ही स्क्वायर में भी आपके फोर एंगल्स हैं. और स्क्वायर और रेक्टेंगल के चारों एंगल ही 90-90 डिग्री के होते हैं. बट रेक्टेंगल में आपके अपोजिट साइड सेम होती है, स्क्वायर में आपके 1, 2, 3, 4 चारों साइड आपस में सेम होते हैं, इक्वल होते हैं. यू कैन सी दिस चेस बोर्ड, दिस 1, 2, 3, and 4 sides, and this chessboard in the shape of square. Now there is another square.
this is a another sphere, this is also another sphere, this sphere. You can see here three spheres, 1, 2, and 1 is bigger, 3, and this shape in the rectangle, this shape is in the shape of rectangle. This is also rectangle because opposite sides are same and have four sides. Next one is oval. Now what is a oval? Oval आपका mainly circle के shape का ही होता है, but oval is wider in one direction than the another. ये जो side आपकी wider है इस direction के comparison में, means वो circle से ही oval की shape बना दी है. So oval is wider in one direction than the another. Now you can see some daily life example in the shape of oval. This is an oval. This mirror is also an oval. This is an oval. This mat is also in a oval shape. Just show up daily nahate ho. This is an oval. Now you can see this cricket ground, and this is also in the shape of oval. जो ये भी shape है cricket ground की shape है, वो भी आपकी oval की shape है. Mostly students और mostly person ये सोचते हैं कि वो circle की shape में होती है, but ऐसा नहीं है. जो cricket ground है वो आपका oval की shape होता है, ना कि circle की shape का. Next one is sphere. Now this is a sphere. Now you think that this is also a circle because जो sphere है वो भी आपका circle जैसा ही लग रहा है, but नहीं, ये आपका sphere है. Then what is the difference between a sphere and a circle? So sphere और circle में क्या difference होता है? You can see this. This is a circle because it has its own base. आप इसका जो है अपना base होता है, इसको अगर आप ऐसे रखते हैं तो ये अपने आप मूव नहीं करेगा बिकॉज उसका बेस है. लेकिन अगर आप बॉल को देखते हैं, दिस इज अ बॉल, ये अपने आप मूव कर जाएगी. अगर आप इसको ऐसे रखोगे, या ये लुढ़कती रहेगी या ये मूव कर जाएगी. मीन्स इसका मतलब स्फीयर का बेस नहीं है, सर्कल का बेस है. तो दिस इज अ कॉमन डिफरेंस बिटवीन अ सर्कल एंड अ स्फीयर. सर्कल हैज इट्स ऑन बेस, बट जो स्फीयर है उसका बेस नहीं होता, वो अपने आप मूव करता रहता है. You can see this earth मूव करती है तो वो आपकी स्फीयर की शेप की होती है. बॉल मूव करती है वो भी आपकी स्फीयर की शेप की होती है. एंड देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन अ स्फीयर एंड सर्कल. अगर आप इन स्फीयर को कट कर देते हो, मीन्स अगर आप यहाँ से इसको ऑल डायरेक्शन में इसको कट कर देते हो, तो जो फॉर एग्जाम्पल दिस इज अ बॉल, अगर आपने इसको यहाँ से कट कर दिया सर्कल की शेप में, यहां से कट कर दिया, तो जितने भी कट करके पीसेस आएंगे वो आपके स्फीयर नहीं होंगे, वो आपके सर्कल होंगे. रिमेंबर दिस, जब भी हम स्फीयर को कट कर देते हैं तो वो सर्कल में आते हैं. इट मींस स्फीयर सर्कल से कॉलरेशन करके ही आपका स्फीयर बना है. स्फीयर से आप बहुत सारे सर्कल निकाल सकते हो, लेकिन सर्कल से स्फीयर नहीं बना सकते. इट इज नॉट पॉसिबल. नेक्स्ट वन इज कॉन. कौन है सर्कुलर बेस? जो ये कौन का बेस है, ये आपकी सर्कुलर बेस होता है. सर्कुलर बेस है तो उसका आपके पास सेंटर भी होगा, दिस इज अ सेंटर. और सर्कल है तो उसकी रेडियस होगी. सेंटर और किसी भी पॉइंट के बीच का डिस्टेंस, ये रेडियस है जिसने इसको आर से डिनोट किया है. एंड कौन हैज वन वर्टेक्स? दिस इज इन वर्टेक्स बिकॉज मीटिंग पॉइंट ऑफ टू लाइन इज कॉल्ड वर्टेक्स. एंड देर आर टू साइड एंड दिस इज अ स्लैंटिंग हाइट भी बोल सकते हैं आप इसे. एंड वर्टेक्स और सेंटर को अगर आप मीट करते हो तो जो भी लेंथ आपकी आती है वो आपकी हाइट होती है. हाइट ऑफ ए कॉन, दिस इज द हाइट ऑफ द कॉन. नाउ यू कैन सी दिस आइसिंग. ये जो आइसिंग है ये सभी शेप्स क्या है आपकी? कॉन की शेप. नेक्स्ट वन इज क्यूब. दिस इज ए क्यूब. अभी आप क्यूब में कंफ्यूज होंगे. क्यूब आपका स्फीयर से ही बनता है, मीन्स जो बेस है क्यूब का वो स्फीयर की शेप के होता है. क्यूब की सभी साइड सेम होती है. यू कैन सी दिस.
this is a cube, because all the sides of this cube, all the sides of this dice are same. But इसके face कितने होते हैं? You can count 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Cube has 6 faces, 12 edges, and 8 vertices. You can see this is a cube and this is also a cube. You can count cube के आपके पास 6 faces हैं, 12 sides हैं और 8 vertices हैं. What is a vertices? Meeting point of two lines for vertices. Next one is cuboid. जो cube का base है वो आपका square shape में होता है, but cuboid का जो base है वो rectangle shape में होता है. Means cuboid की जो सभी sides है वो same नहीं होती. This is the length of a cuboid, this is the width, and this is height. You can see this notebook register in the shape of cuboid. You can see 1 face, 2 face, 3, 4, and 5, and in the last 6. 6 faces and 12 sides and 8 vertices of this cuboid shape. Matchbooks आपका daily life में use करते हैं, वो भी आपका cuboid shape में होता है. एंड जो ये ब्रिक आप देख रहे हो, ब्रिक भी सभी ने देखी होगी, वो भी आपकी क्यूबॉइड शेप में होती है. नाउ आई थिंक इट इज वेरी इजी टू अंडरस्टैंड दिस शेप बाय यूजिंग डेली लाइफ एग्जांपल. नेक्स्ट वन इज सिलेंडर. दिस इज ए सिलेंडर. सिलेंडर में आपका जो बेस है, जो अपर पार्ट है, टॉप है, वो दोनों ही सर्कल बेस में होते हैं. और अगर आप दोनों सर्कल बेस के सेंटर को मीट कर देते हो, अगर आप वो मिला देते हो, जो मीटिंग लाइन आती है, जो लाइन बनती है, वो आप सिलेंडर की हाइट होती है. और यहाँ से अगर आप सेंटर से किसी भी पॉइंट को मीट करते हो, वो आपकी रेडियस. दिस इज द हाइट, दिस इज द सेंटर. नाउ यू कैन सी दिस इज ए रेक्टेंगल शेप स्पीच एंड वी कैन turn this shape like this, then it becomes a cylinder. So ये आपके cylinder shape में आ जाता है. और अगर आप इसको देखते हो तो इसका जो base है और जो इसका upper part है, वो दोनों ही आपके circle base में होते हैं. That means जो आपकी breadth है rectangle shape की, वो क्या हुई आपकी cylinder की height. और जो लेंथ है रेक्टेंगल शेप रेक्टेंगल की, वो आपकी सर्कमफेरेंस हुई किसकी? सर्कल. दिस इज अ सर्कमफेरेंस ऑफ अ सर्कल इज इक्वल टू लेंथ ऑफ अ रेक्टेंगल एंड ब्रेथ ऑफ अ रेक्टेंगल इज इक्वल टू द हाइट ऑफ द सिलेंडर. नाउ यू कैन सी सम अनदर डेली लाइफ एग्जांपल टू रिलेट दिस. दिस इज सिलेंडर. आप सभी अपने किचन में यूज करते हैं, तो जो ये सिलेंडर है, ये सिलेंडर शेप का होता है, ये भी आपकी सिलेंडर शेप है. ये जो सॉफ्ट ड्रिंक कैन है, ये भी आपके सिलेंडर शेप में होते हैं, बिकॉज जो इनका अपर पार्ट है वो सर्कल बेस में है, जो इनका बेस है वो भी सर्कल में है. और ये स्टिल जो आप यूज करते हैं, ये भी आपका सिलेंडर शेप में होता है. यू कैन सी दिस, दिस सेल इज ऑल्सो इन द शेप ऑफ सिलेंडर, बिकॉज जो उसका बेस है और जो उसका अपर पार्ट है, जो उसकी टॉप है सेल का, वो आपका सर्कल बेस में है. एंड दिस इज द हाइट ऑफ दिस सिलेंडर. नाउ रिकैप करते हैं हम सब फिगर्स. इन फिगर्स का दिस इज अ सर्कल, दिस इज अ ट्रायंगल, दिस इज अ रेक्टेंगल, दिस इज अ स्फीयर, दिस इज एन ओवल, स्फीयर, एंड there is a difference between a circle and a sphere, remember it. And cone, cube and cuboid. Cube or cuboid mein bhi kuch difference hota hai. All the side of a cube are equal, but cuboid ke sabhi side equal nahi hoti, jaisa ki rectangle or sphere mein hai. Sphere ki sabhi side same hoti hai, but rectangle ki nahi hoti. And this is a cylinder. I hope you understand this topic. And please like this video, share,
and subscribe our channel, that is Click Math. Thank you.